हाँ जी, तो यार अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे। यार हमारी ICT की क्लास थी तो फ़ौरन सीधा ICT लैब पहुंच गई। लाडलो अब तो मानते तुम्हारे डोवेज भाई का दबदबा, मानते या नहीं मानते लाडले हैं गलियों का वास। हमारी यूनिवर्सिटी में यहाँ पे बोर शोर हो रहे हैं, ये दिखाते हैं आपको। इस बोर में जो है ना, ये कितना पानी आ यहाँ पे जिन शिन मारे थे इन लोगों ने, तो यहाँ पे रूहें फिर रही हैं। चला जा भोसड़ी के हाँ, तो यार उसके बाद हम बाहर निकले और यहाँ पर इनकी लड़ाई हो रही थी। नहीं मतलब हम क्या शरीफ हुए, बच्चे बदमाश होने लग गए। हाँ, तो यार मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़।